अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं कज़ाफ़ी स्टेडियम में। ये आप लाइव मनाज़िर देख रहे हैं। ये राजा ज़ीन कुली और अब्दुल कादिर पे काम जारी है। ये आप देख रहे हैं ब्लॉक्स जो हैं ये ऑलरेडी रेडीमेड ब्लॉक हैं। इन ब्लॉक को जस्ट ये पिलर के ऊपर फिक्स कर रहे हैं ताकि जो काम है इसे जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए और चैम्पियनशिप ट्रॉफ़ी के मैचेस कज़ाफ़ी स्टेडियम में मुनक्कद किए जाएँ। ये आप देख सकते हैं लाइव मनाज़िर। यहाँ पे एक साइड पे पोल्स खड़े हो चुके हैं, इसके ऊपर काम जारी है। ये मेन बिल्डिंग आप देख रहे हैं जहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम जारी है बहुत तेज़ी से। और आपसे रिक्वेस्ट है जिन्होंने मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्द अज जल्द करें ताकि मैं लेटेस्ट वीडियो आपके साथ शेयर करता रहूँ। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।